दिए ना, लेकिन हाथ से छोड़ दिया नहीं इसी ने बोला था विटामिन डी की कमी कर रहा भैया। ये स्टेप है, ये होटल ताज और ये पूरा सेटअप पूरा सब कुछ कर दिया शुरू से दिमाग को डालने से पूरा हाथ मतलब एक फुटपाथ के रोड के डिस्कशन से आगे हम लोग यहाँ बैठे। हाँ तो 1-8 महीने बाद ही आना, जब तक हाथ सेट हो जाएगा। आज 4 बार कॉल किए ये हाँ लॉलीपॉप ऐसे बना के वीडियो डलवाएंगे, कुछ भी चीज़ें तुम फोन मार मैं उठाऊंगा। दे देगा वो भाई, आज बात ग्रेवी वाला आप ये भी लेके आएगा ले आके बहुत महंगा अभी तो अंदर रखवा दिया ना वो। 100 रुपये का भी ना सिर्फ 3.5 रुपये का जो आता है वो डाल नहीं था ना, 6 रुपये होता है। ये डीबायोग्रेटेड है ना, पानी में डाल के घुल जाता है। डीबायोग्रेटेड पेपर है। लेना गरम है नमक सब में कम डाल रहे थे, नमक सब जगह कम डाल रहे थे।
रखवार है ये है चार बार तेरे को दिमाग भी नहीं है समुचे रखवार के लिए है तो दो दिन तो मैं मजा ले ही सकता हूँ ना चल आस्ते कर क्या भाई शुभम ब्रेड ना है रोटी है रुमाली कौन हो गया कब है कितना देना? आगे अब काम
चाहिए हैवी सूप भी ले लेते ना भाई सूप बढ़िया एक चिकन सूप कर देना भाई और 2 वेज बहुत सही है सही चीज़ आश 10% तो लाना पड़ेगा बच्चों वाली ये से हो रहा है तरीका है ना आज यही शाम को ज्वाइन करना बात कह रहा हूँ उनके यहाँ बैठे रहते हैं आप क्या ही दोस्त भैया दोनों भाई क्या तुमने कहा आप बिजी हो आप चलो मैं जा रहा हूँ ऐसे होता है 2 घंटे में मरिया 2 घंटे आप आ रही है टाइम नहीं है हमारे वेज है ना नहीं तो 2 वेज करो ट्राई तो करें पहली बार एक काम करते हैं और टेंशन लेना नहीं मेरा मन नहीं है नॉन वेज नहीं है तो डाल में दिया करना है और कुछ ले लो ना नॉन वेज में और एक क्या खाने मोमो रहेगा है और सूप को 2 बार 1 बाय 2 कर आज सूप 1/2 कर दो और टेस्ट करना खा लीजिए सब तो मंगा लेना मन लगा रहेगा पागल मन लगा पागल है कर लेना क्योंकि लिया नहीं सर ये सब लोग बोलना है वर्कआउट के लिए नहीं है इस उम्र में ये बोलते हैं सही बता ये खाली बोल जाते हैं यार वो आगे ना बढ़े यहीं से मैं डाउन कर रहा हूँ अच्छा हुआ
बात की सारी चार का सात क्या हो गया क्या बात कर रही है थोड़ा सी बात आवाज़ ऐसे तो बराबर कर दिया भाई ये पानी से गलती थोड़ा है ना ना लाइफ है 1-2 साल की लाइफ हो गया सही